हाय फ्रेंड्स एबे एबे आसला एक गुरुत्वपूर्ण खबर। आसंता 2 दिन बिजुली घड़घड़ी सहित वर्षा हो पारे। कौन रही फुल इनफर्मेशन एवं कौन कौन जिला प्रबल वर्षा हम एवं केते तारिख रु हेबो संपूर्ण विवरण देबी मु ए वीडियो रे। ता पूर्व ओडिशा एक्टिविटी चैनल को सब्सक्राइब करंतु एवं पाखे थिबा बेल आइकन बजाई दियंतु लेटेस्ट वीडियो पाइबा पाई। आसंता 2 दिन राज्य रे अधिकांश स्थान रे बिजुली सहित घड़घड़ी सह वर्षा हेबो। किछि किछि स्थान में प्रबल अति प्रबल वर्षा हो पारे। एणु आंचलिक पाणीपाग विभाग केन्द्र पक्षर जिलागुड़ी येलो वार्निंग जारी करा जायछि। किंतु एहा परे राज्य में आउ किछि विशेष वर्षा हेबो नाही। मौसुमी दुर्बल होइथिबारु पाणीपाग शुक्ला और आकाश निर्मल रहिबो। 2 दिन पर तापमात्रा बढ़ियो बोली केन्द्र पक्षर आकलन करा जायछि। केन्द्र पक्षर कहुଯାଇଛି वर्तमान उत्तर आभ्यंतरण ओडिशा और पाखापाखि अंचल उपरे एक घूर्णिबलय रही। यह समुद्र पतन ठारू 1.5 किलोमीटर उच्चता पर्यंत परिव्याप्त। एसहित आंध्र प्रदेश उपकूल पश्चिम केन्द्रीय बंगोपसागर उपरे एक घूर्णिबलय रही। यही 2 घूर्णिबलय प्रभाव में आसंता काली ठारू उत्तर ओडिशा समेत उपकूल आभ्यंतरण और दक्षिण ओडिशार किछि किछि स्थान में प्रबल अति प्रबल वर्षा हो पारे। आसंता काली बालेश्वर, भद्रक, कटक, जगतसिंहपुर, जाजपुर, केन्द्रापड़ा, गजपति, गंजाम, खोर्धा, पुरी, नयागढ़, मालकानगिरी, कोरापुट, रायगड़ा, कलाहांडी, कंधमाल, ढेंकानाल और मयूरभंज आदि 19 जिले में केते स्थान में झड़ तोफान सहित वर्षा हेबो। यह गंजाम, गजपति, पुरी, कंधमाल और जगतसिंहपुर आदि जिले में केतेक स्थान प्रबल अति प्रबल वर्षा होवार आशंका रही। एणु यही सब जिला केन्द्र पक्षर येलो वार्निंग जारी करा जायछि। 1 तारिख दिन यही सब स्थान में बिजुली घड़घड़ी सह वर्षा हेबो। कटक, जगतसिंहपुर जिले में किछि 2टी स्थान में प्रबल अति प्रबल वर्षा हो पारे। एणु यही दिन भी केन्द्र पक्षर येलो वार्निंग जारी करा जायछि। या पर राज्य में किछि किछि स्थान में विशेष वर्षा होइबार संभावना रही।